दोस्तों हमारे भारत में अक्सर ऐसी कई वीडियो वायरल होती रहती हैं जिसमें आप देखते हैं कि बड़े बड़े अजगर और सांपों ने इंसानों, छिपकलियों और भिन्न भिन्न तरह के जीवों को निगल कर उसे अपना शिकार बना लिया है, जो देखने में काफ़ी डरावना होने के साथ साथ घिनौना भी लगता है। लेकिन तब क्या हो जब ये सांप खुद ही अपना शिकार घटकने के बाद उसे उल्टी के तौर पर उगलते हुए नजर आए। जी हाँ, क्योंकि हमारे पास कुछ ऐसे ही वीडियो क्लिप्स हैं जिसके अंदर जब सांपों ने अपने शिकार को खाने के लिए उसे निगल लिया था, लेकिन न जाने किस वजह से वो कुछ ही देर बाद इन शिकार को अपने मुंह से थूकते हुए नजर आए थे। अगर आपको हमारी बातों पर यकीन नहीं होता तो वीडियो के अंत तक बने रहें, अपनी आंखों से खुद खतरनाक सांपों के कारनामे को देख लीजिए। सो लेट्स गेट स्टार्टेड। दोस्तों, किसी गांव में स्थानीय लोगों को अपने पास के इलाके में एक पाइथन घूमता हुआ नजर आ जाता है, जिसे देखते हुए गांव के कुछ लोग अपनी रक्षा करने के लिए वाइल्ड लाइफ गार्ड्स को बुलाकर ले आते हैं, जो इस पाइथन को पकड़ने के लिए अपना पूरा जोर इस पर लगा देते हैं और कुछ देर इसके साथ सर लड़ाने के बाद ये वाइल्ड लाइफ गार्ड पाइथन को अपने काबू में कर लेते हैं। लेकिन इन लोगों ने देखा कि पाइथन ने अभी जो फ्रेश शिकार अपने मुंह में निगला था उसे हजम न कर पाने के कारण वो लगातार अपने मुंह से उसे धीरे धीरे बाहर निकालता हुआ दिखाई दे रहा था। जी हाँ, कुछ एक्सपर्ट्स ने इस पाइथन को जोड़ देकर बकरी को अपने हाथों से उसके मुंह से बाहर निकाला था और ये भयानक नज़ारा देखकर किसी के भी जुबान हलक में लटक सकती थी। दोस्तों, आपने दो भाइयों को लड़ते हुए तो कई बार देखा होगा, लेकिन क्या आपने कभी दो सांपों को आपस में ही खींचतानी करते हुए देखा है? नहीं देखा तो हमारी इस वीडियो में देख लीजिए, जो कुछ समय पहले इंटरनेट पर काफ़ी वायरल हो रहा था, जिसमें दो सांप आपस में लड़ते हुए स्पॉट किए जाते हैं। मगर ताकतवर सांप ने हरे रंग के सांप को अपने पेट में धीरे धीरे खींच लिया था, लेकिन न जाने इसे बाद में क्या हुआ जिसने खुद ही इसे हरे रंग के सांप को स्लोली अपने मुँह से उगलना शुरू कर दिया। वैसे अब हमें ये तो नहीं पता कि हरे रंग का सांप मर गया है या जिंदा है, लेकिन इसकी किस्मत कहें या कुदरत का करिश्मा, जो अब ये खुली हवा में सांस ले रहा है। दोस्तों, पानी में जिंदा रहने वाले मगरमच्छ अक्सर अपना गुजारा मछलियां खाकर किया करते हैं, लेकिन कुछ साल पहले एक वीडियो काफ़ी फेमस हुआ था जिसमें कंबोडिया के दो लड़कों ने तालाब में से एक भारी भरकम मछली निकाली थी। पर जब वो इस मछली को चीर रहे थे तो नज़ारा देखने को मिला वो काफ़ी हैरान कर देने वाला था, क्योंकि मछली के पेट में से इन लड़कों ने एक नहीं बल्कि दो मगरमच्छ के बच्चे निकाले थे, जो कि कुछ देर पहले एक्सपायर हो चुके थे। लेकिन सोचने वाली बात तो ये थी कि इस मछली के पेट में मगरमच्छ के दो बच्चे आखिरकार आए कैसे। दोस्तों, हमारी अगली वीडियो देखकर अगर आपकी रूह ना कांप जाए तो कहना, क्योंकि साल 2017 में एक वीडियो हम लोगों के सामने आया जिसमें बहुत सारे लोग इस गाय के साथ कुछ हरकत करते हुए नजर आ रहे थे। लेकिन इस वीडियो को ध्यान से देखेंगे तो एक आदमी गाय के पेट से कुछ सामान बाहर कर रहा था, जो कुछ और नहीं बल्कि ढेर सारा कूड़ा कचरा था, जिसके अंदर ज़्यादातर प्लास्टिक के थैले और प्लास्टिक से बनी चीज़ें ही मिली थीं। और ये लोग इसी गंदगी को गाय के पेट से निकाल कर उसे चंगा करने में लगे हुए थे। हालांकि इस गाय के पेट से निकला प्लास्टिक करीब 50 किलो का था, इसलिए आपसे हमारी रिक्वेस्ट है कि राह चलते हुए कभी भी प्लास्टिक के थैले, बैग या फिर बोतलों को रास्तों पर ना फेंकें, जिससे कि ये गाय कभी उन्हें खा ही ना पाए। पाइथन दुनिया के वो सांप हैं जो किसी भी बड़े से बड़े जानवर को निगलने का दम रखते हैं। ऐसे में यही पाइथन एक गैराज में गलती से घुस गए, जिसे देखकर वहां के वर्करों ने फटाफट स्नेक रेस्क्यू टीम को बुला लिया था, जिन्होंने काफी मेहनत मशक्कत करने के बाद इस छिपकली को जमीन से बाहर निकालकर सेफली सही से रख। लेकिन इन्होंने भी जो नज़ारा अपनी आंखों से देखा उसे देखकर पूरी रेस्क्यू टीम हैरान रह गई। जी हाँ, क्योंकि इस पाइथन में कुछ देर पहले ही बड़ी सी छिपकली को निगल रखा था, जिसे ये उगलते धीरे धीरे बाहर निकालने लगा, जो कि 5 फीट लंबी थी। हालांकि इसे देखकर रेस्क्यू टीम वालों की क्या, हमारे भी होश पूरी तरह से ठिकाने पर आ गए। लेकिन अगर आप चाहते हैं कि हम सांप के पेट से निकलने वाली जीवों को ऐसे ही वीडियो का नेक्स्ट पार्ट भी बनाए रखें, तो आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। तो दोस्तों, हम उम्मीद करते हैं कि आपको हमारे इस वीडियो को देखकर बहुत हैरानी हुई होगी, लेकिन ऐसी और भी होश उड़ा देने वाली वीडियो को देखने के लिए आप हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें।